हेलो गाइस, बोट एयरडॉप फ्यूल जो कि यहाँ पे बोट की तरफ से एक न्यू TWS ईयरबड्स फाइनली इंडिया में लॉन्च किया गया है। यहाँ पे गाइस बोट ने इसकी जो प्राइसिंग है उसे रखा है 1399 रुपए और इसकी जो सेल है वो अमेजोन पे लाइव चल रही है। ब्लैक एंड व्हाइट ऐसे टू डिफरेंट कलर में ये अवेलेबल है और बोट एयरडॉप फ्यूल काफी बेस्ट TWS ईयरबड्स है जिसे जाके डायरेक्टली आप अमेजोन के थ्रू परचेज कर सकते हैं। 1399 पे इसकी प्राइस है और अमेजोन पे सेल लाइव चल रही है। चलिए आपको बोट एयरडॉप फ्यूल सिलेक्टेड जो न्यू फीचर्स हैं उसके बारे में आपको डिटेल्स बताते हैं। बोट एयरडॉप फ्यूल जो कि यहाँ पे 50 आवर्स का टोटल प्ले टाइम के साथ आता है सिंगल चार्ज में, लेकिन इस पे हमें फास्ट चार्जिंग का भी टेक्नोलॉजी मिल जाता है, यानी कि बोट का एसएफ चार्ज मिलता है जिसमें ये 5 मिनट की चार्जिंग में 100 मिनट्स का टोटल प्ले टाइम प्रोवाइड करता है। 5 मिनट चार्ज करके 100 मिनट तक यूज कर सकते हैं। साथ ही इसमें हमें क्वाड माइक ENX टेक्नोलॉजी मिलता है जो कि एक क्लियरिटी कॉलिंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है, यानी कि इन्वायरमेंट नॉइस कैंसलेशन की टेक्नोलॉजी इसमें फीचर किया गया जो कि एक बेस्ट कॉलिंग एक्सपीरियंस हमें प्रोवाइड करता है। इसके अलावा इसमें हमें बेस्ट मोड मिलता है जो कि अप टू 40 ms का लो लेटेंसी प्रोवाइड करता है और एक बेस्ट गेमिंग एक्सपीरियंस इसमें हमें देखने को मिल जाता है। चाहे ऑडियो हो वीडियो उसको परफेक्टली सिंक करके ये हमें प्रोवाइड करता है। इसके अलावा इसमें हमें 10 mm का डायनेमिक ट्राइपॉड मिलता है जो कि एक बेस्ट ऑडियो एंड बैलेंस ऑडियो प्रोवाइड करता है डीप एंड रिचर बेस के साथ। इसमें ब्लूटूथ 5.3 की कनेक्टिविटी मिलता है। IWP टेक्नोलॉजी मिलता है जो कि इंस्टा पिक एंड पेयर की टेक्नोलॉजी है। इसके अलावा इसमें वॉइस असिस्टेंट में गूगल असिस्टेंट एंड सिरी का सपोर्ट मिलता है। इसमें गैस यहाँ पे हमें टच कंट्रोल मिलता है जिसमें इसके जितने भी फीचर्स है उसको टच के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं और बहुत सारे स्मार्ट फीचर्स मिल जाते हैं बोट एयरडॉप फ्यूल में, जो कि यहाँ पे फाइनली इंडिया में लॉन्च कर दिया गया है। 1399 पे इसकी प्राइस है। 2 डिफरेंट कलर में अवेलेबल है। अमेजोन पे सेल लाइव चल रही है, आप जाके डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं।